वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस आज हमारे साथ करिए R15 B3। तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा इंजन में से आवाज़ आ रही है, तो मैं इंजन में कौन सी आवाज़ आ रही है मैं आपको सुना देता हूँ। तो गाइस इसके अंदर इंजन के अंदर आवाज़ सुन सकते हो कितनी आवाज़ आ रही है। और गाइस आप देख सकते हो घुन घुन जैसी आवाज़ आ रही है। तो इसके अंदर मैं सारी चीज़ खोल के दिखाता हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले मैं खोलूँगा इसका कॉइल प्लेट, जो कि क्रैंक के बैरिंग चेक करूँगा। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो R15 है आपके पास, MT है या फिर R15 B4 है, तो आप ये चीज़ चेक कर सकते हो। और ज़्यादा पैसे ना देने की वजह से और इंजन ना खोलने की वजह से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और मैं सारी चीज़ आपको बता दूँगा इसमें क्या दिक्कत निकली है। तो चलो लेट्स गो, खोल देता हूँ। मैंने इसकी कॉइल प्लेट मतलब दूसरी गाड़ी का पूरा इसको लगा रखा है। इसमें इसकी एकदम आवाज़ ओके हो चुकी है। मैं आपको साउंड सुना देता हूँ। तो गाइस एकदम सारी चीज़ ओके आ चुकी है। अब मैं इसके सारी चीज़ चेक करके भी देख लेता हूँ कि इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। तो चेक करके आप दिखा, ये है वो कॉइल प्लेट जो कि आवाज़ कर रही थी और चार्जिंग में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी, बैटरी चार्ज नहीं हो पा रही थी। तो मैं अब क्या करता हूँ, इसकी कॉइल प्लेट नई डाल दूंगा। तो हमारे पास नई कॉइल प्लेट आ चुकी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। और उसके बाद भी मुझे क्या करना है, हल्की सी जो आवाज़ आ रही है, इसकी टाइमिंग चैन ख़राब है इंजन की। तो इसके अंदर मैं टाइमिंग चैन भी चेंज करूँगा, मैग्नेट भी निकाल के चेंज करूँगा। तो मैं आपको सारी चीज़ चेंज करके आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आपको दिखाता हूँ नई कॉइल प्लेट। तो कॉइल प्लेट कैसी होती है वो दिखाता हूँ आपको। तो गाइस ये है इसका पार्ट कोड BK7H14101, और ये है 1540 रुपये की है। तो मैं इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ आपको। तो गाइस ये कर सकते हो, ये है वो नई कॉइल प्लेट जो कि हम इसको अंदर चेंज करने वाले हैं। तो आप देख सकते हो नई और पुरानी। और इसके अंदर पुरानी कभी कॉइल प्लेट डालनी नहीं चाहिए, क्योंकि ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। इसके जो ग्रुप है मैग्नेट से टच होके इसकी सारी चीज़ देख लेते हैं, और उसको लिए पुरानी चीज़ नहीं डालनी चाहिए। तो मैं आपको चेंज करके और दिखाता हूँ मैग्नेट कैसे खुलता है। मैं आपको मैग्नेट खोल के दिखा देता हूँ, ठीक है। चलो लेट्स गो। देख सकते हो मैग्नेट मैंने खोल दिया है, ऊपर का ये है। तो मैं इसकी टाइमिंग चेन आपको निकाल के दिखाता हूँ। समझ में आती है चालू बंद कहाँ से करने हैं। हाँ देख लिए, गलत ना आना चाहिए, टेढ़ कर फोन मत पकड़। तो गाइस यहाँ से मैं देख सकते हो टेंशनर टाइट कर रहा हूँ, जिससे कि टाइमिंग चेन ये लूज़ हो जाए। और टाइमिंग चेन लूज़ हो चुकी है। और उसके बाद मैं निकाल दिया मैंने टाइमिंग पैड। उसके बाद उसकी पिन निकाल दी है। और अब मैं टाइमिंग चेन देख सकते हो, टाइमिंग चेन निकल गई है। तो अब इसके लिए मैं नई टाइमिंग चेन डालूंगा। नई टाइमिंग चेन आपके लिए मैं दिखा देता हूँ। आगे लाके दिखा। तो गाइस ये चीज़ चेक कर सकते हो, इसकी टाइमिंग चेन का कोड है 313 रुपये की टाइमिंग चेन। अब मैं टाइमिंग चेन डालूंगा। टाइमिंग कैसे मिलाते हैं, वो चीज़ कैसे मिलाते हैं वो दिखाता हूँ। तो ये सबसे पहले टाइमिंग चेन निकाल ली मैंने। उसके बाद ऊपर से डालेंगे हम टाइमिंग चेन के लिए, ठीक है। और उसके बाद निकाल के यहाँ से, अगर मैं गाइस इसका टाइमिंग अगर गलत हो गया ना, तो गाड़ी स्टार्ट होगी और मिसिंग करेगी बहुत ज़्यादा। तो मैं ये क्रैंक का टॉप है, और ये इसका देख सकते हो यहाँ पर ये निशान दिख रहा है, लग रहा है, देख सकते हो निशान दिख रहा है इसका। तो ये देख सकते हो गाइस, इसका जो निशान दिख रहा है यहाँ पर, इसका केम का और ये पत्ती का है। तो इसके लिए मैं क्या लगाऊंगा, सबसे पहले पिन लगाऊंगा। पिन लगाने के बाद ये स्पॉकेट लगाऊंगा ब्लर मार, और उसके बाद अब मैं लगा के आपको दिखा देता हूँ कि टाइमिंग कैसे मिलता है। वो सारी चीज़ें दिखा देता हूँ आपको एक बार।
तो गाइस देख सकते हो टाइमिंग देख सकते हो, बिल्कुल एकदम सामने है, बिल्कुल ओके है आपके सामने। और ये क्रैंक है, तो आपको मैग्नेट से भी मिला के दिखा देता हूँ। यहाँ तो मिल चुका है, अब मैं इसके लिए ऊपर लगा देता हूँ इसका बोल्ट। तो गाइस इसके लिए मैं सबसे पहले इसका जो बोल्ट आता है बोल्ट लगा देता हूँ। तो गाइस मैग्नेट लगा दिया। मैग्नेट लगाने के बाद वो टाइमिंग प्लेट लगा दिए, जो डीकम्प्रेसर, ये डीकम्प्रेसर होता है। अब मैं लगाता हूँ मैग्नेट। तो मैग्नेट में क्या क्या लगेगा मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले लगेगी ये वाली गरारी, जो कि सेल्फ के लिए होती है, ये लगा दी मैंने। अगर भाई साहब दिख रही है तो हाथ से ऊपर उठा दो भाई, मैं देखते रहो सब चीज। देख सकते हो गाइस ये टाइट कर दिया मैंने अच्छी तरीके से। अब इसके अंदर क्या क्या लगेगा वो आपको दिखा देता हूँ। गाइस सबसे पहले लगेगा बार्सल, उसके बाद लगेगा एक बैरिंग, उसके बाद लगेगी सेल्फ की बड़ी वाली गरारी, ये होती है जो कि। अब इसके अंदर क्या लगेगा, इसके अंदर लगेगा एक इसके लिए काटर जो मैग्नेट के लिए रोकती है, तो वो लगा के दिखाता हूँ। तो गाइस ये मैंने लगा दिया। अब इसके बाद लगाने वाला हूँ मैं एक काटर। देख सकते हो यहाँ पर ये काटर लगती है जो कि मैग्नेट के लिए रोकती है। तो ये मैग्नेट है। मैग्नेट के अंदर सबसे बड़ी बात क्या होती है, जो इसकी मैग्नेट की कॉइल प्लेट है इसके अंदर ग्रुप बनाती हैं ये वाले। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, इसको साफ कर लेना बढ़िया करके, क्लीन करके। मैं आपको साफ करके दिखा देता हूँ। अब रोक ले भाई। तो भाई देख सकते हो मैंने अच्छी तरीके से क्लीन कर दिया। अब इसको मैं कैसे लगाऊंगा, जो ये पिन है इसके अंदर लगती है, तो मैं इसके अंदर लगा के आपको दिखाता हूँ। लेफ्ट राइट में आपको ये पुश करना है। देख सकते हो पूरी अच्छी तरीके से बैठ गया है। तो इसके लिए सही ये बैठ गया है। मुश्किल से इसके अंदर मतलब 10 mm की ग्रुप दिखेगा इसके अंदर, 10 mm का। तो इसके अंदर मैं सबसे पहले बार्स लगाऊंगा, ये लगाऊंगा, और इस 17 के गोटी से मैं इसको टाइट कर देता हूँ। तो मैं आपको टाइट करके अभी दिखाता हूँ। तो गाइस मैंने सपोर्ट के लिए यहाँ पर ये गोटी लगा ली है, इससे कोई नुकसान नहीं होगा। उसके बाद मैं ये टेंशन खोल देता हूँ यहाँ से, हल्का सा पेचकस लगा के वो करना है आपने, ठीक है। खोल दिया, उसके बाद ये रबड़ आती है, रबड़ लगा देता हूँ, वरना इसकी आवाज़ में बहुत ज़्यादा फ़र्क आ जाता है। तो इसके अंदर मैं रबड़ ये लगाता हूँ। भाई देख सकते हो मैंने ये वाला बोल्ट भी 12 की गोटी से टाइट कर दिया। अब ये सारी चीज़ सेट हो गई है। अब मुझे क्या करना है, इसकी कॉइल प्लेट चेंज करना है। तो कॉइल प्लेट चेंज कैसे करेंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। गाइस सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इसके ये दोनों बोल्ट हैं, ये 5 की अलंकी से खुलेंगे। तो इसके अंदर थर्ड लॉकर है, मैं लॉक खोल के दिखाता हूँ। तो गाइस बोल्ट खोल के दिखा देता हूँ अभी। तो गाइस बोल्ट खुल चुका है, दूसरा बोल्ट खोल रहे हैं हम। तो गाइस मैंने ये सारे बोल्ट खोल दिए। अब हम ये वाला बोल्ट खोल के दिखाते हैं। तो गाइस ये खुल चुकी है पूरी अच्छे तरीके से। अब हम नई कॉइल प्लेट लगाने वाले हैं, इसके अंदर लगा के दिखाते हैं आप। तो ये गाइस ऐसे लगती है, ये देख सकते हो हमने लगा दिया। उसके बाद जो इसका वायर है यहाँ पर फंसाना पड़ता है, यहाँ पर ऐसे करके, और दूसरा वाला वायर ये यहाँ पर। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक ये पत्ती होती है, इसकी पत्ती जो ये वाला होता है ये इसका वायर दबाने के लिए होता है। तो यहाँ पर ये ऐसे लगती है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ अभी लगा के, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हो देख सकते हो हमने इसके अंदर कॉइल प्लेट लगा दी बहुत अच्छी तरीके से। अब हम फिट करने हैं पूरी गाड़ी फिट करने वाले हैं। उसके बाद आपको हम सारी चीज़ तरीके से पूरा फिट हो चुका है, और मैं अब फिट करने वाला हूँ हेड कवर। तो गाड़ी आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। और हम इसमें एक नया एग्जॉस्ट भी लगाने वाले हैं, जो कि एक्रापोविक का होने वाला है। तो आपको उसका साउंड भी हम सुनाते हैं बढ़िया एकदम ओके तरीके से। फिर आपको चलो मिलते हैं लगा के गाड़ी स्टार्ट करें। गाड़ी के अंदर इंजन ऑयल भी बहुत ज़्यादा कम निकला है, तो हम इसके अंदर इंजन ऑयल भी डालेंगे। इंजन ऑयल देख सकते हो मुश्किल से 200 ml निकला है, ठीक है। तो अब हम इसके अंदर चेक करेंगे कि क्या प्रॉब्लम आई है, इंजन ऑयल क्यों खाया है इसने, सारी चीज़ चेक करके अभी आपको बताते हैं। फिर हम कूलेंट भी नए डाल रहे हैं। कूलेंट कौन सा डाल रहे हैं हम, यामा का कूलेंट डाल रहे हैं। तो इसके अंदर डाल
हम एक्रोपोविक का ये सिस्टम फुल सिस्टम लगाने वाले हैं, जो कि आप देख सकते हो। तो बहुत ही ज़्यादा लाउड साउंड है इसका। तो मैं इसको आपको लगा के सारी चीज़ स्टार्ट करके आपको फिर दिखाता हूँ। तो गाइस आप कभी भी हेड खोले, क्लच खोले, तो आप यहाँ से देख लो इंजन में ऑयल ऊपर आ रहा है नहीं आ रहा है। अगर नहीं आ रहा है तो आपके समझो इंजन में दिक्कत है, अगर आ रहा है तो ओके है। तो ये चीज़ चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।